का वीडियो बनाता हूँ। आज मेरे पास एक गाड़ी आई है, माधवगंज की है, सत्यम के यहाँ से आई है गाड़ी। इस गाड़ी में दिक्कत है, ये पूछते हैं भाई साहब से क्या दिक्कत हो गई। गाड़ी बनने के लिए आए। मोहन भाई क्या हो गया? ये गाड़ी जब चलाते हैं तो सही चलती है, जिस टाइम ब्रेक लगाते हैं ना हाँ, तो खरखर खरखर की आवाज़ आती है इसमें। मतलब जब ब्रेक लगाते हो तब आवाज़ आती है? तब आवाज़ आती है, उससे पहले कोई आवाज़ नहीं आती है। तो कब से दिक्कत है आपकी? ये आज सुबह से दिक्कत हुई है। अच्छा, आज ही दिक्कत हुई है। चलो फिर। खरखर खरखर की आवाज़ आती है और जब ब्रेक लो तब। अच्छा अच्छा उससे पहले कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा अच्छा। चलती सही है, ब्रेक ले रही है। ब्रेक जैसी चलते चलते ब्रेक लगाएंगे उस टाइम जो है घरघर घरघर की एकदम आवाज़ आती है। तो ये मतलब जो है लगभग कितने दिन थे आपके पास? ये फॉल्ट मतलब आज नहीं कल वल से जो है थी, और आज सोच रहे थे करवाने के लिए, तो इसलिए आपके पास लेके आए। चलो भाई देखते हैं इनकी क्या दिक्कत है। आज सबसे पहले क्या करते हैं, अपने जग से थोड़ा सा पहिया को टांगते हैं। एक जग बहुत ज़रूरी होने चाहिए। तो उठाते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, 19 नंबर बोल्ट को ढीला करता हूँ पाना के द्वारा से। चार को नेट खोलते हैं। खोलने के बाद में देखते हैं क्या दिक्कत है। उसके बाद में हम एक चीरा पिन लगी होती है, उसको हम सीधा कर लेते हैं। तो सीधा करने के बाद में हम लोग निकालते हैं। आप लोग वीडियो देखेंगे तो आपको नॉलेज होगा कैसे का खोलना है, क्या करना है। कहीं रास्ता में फंसे हैं तो आसानी से काम कर सकते हैं। अब हमें क्या करना है, 30 नंबर की चामी गोटी से नेट को ढीला करना है। इसको ऐसे ढीला कर लेते हैं। ढीला करने के बाद में पूरा खोलते हैं हम उसको। ऐसे हम लोग खोल लेते हैं। वीडियो को जब देखें तो शुरू से आखिर तक देखें, तभी आपको काम में समझ में आएगा कैसे का काम किया जाता है। हथौड़ा उठा के लाओ। अब हम क्या करते हैं, इसको हम उठा लेते हैं। इसको जितना उठाएंगे उतना उठती जाएगी। हमें उठाना कितना है ये आपको बता रहा हूँ कैसे क्या। केवल हमारा जो पिछला पहिया है फ्री हो जाना चाहिए। देखिए फ्री हो गया है। अब इसको बाहर करने के लिए एक छोटा सा रॉड ले लेते हैं हम लोग। इसको हम इससे ठोकते हैं। थोड़ा सा हेल लाइए, कुप्पी ले आऊँगे। निकलने में बहुत दिक्कत कर रहा है। थोड़ा हेल डाल लेते हैं इसके ऊपर। एक चोट लगाते हैं। देखिए ये बाहर को आ गया है। अब देखना है दिक्कत क्या है इसमें। देखिए इसकी जो सरिया है ब्रेक वाली सरिया जो है टायर में लग रही है। ये जो सरिया है मोहन भाई, सरिया आपकी जो है टायर में लग रही है। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अब इसको हमको सही करना है। सबसे पहले क्या करते हैं, सरिया को हमको खोल के सही करना है। ये नई गाड़ी आई है, नई गाड़ी में दिक्कत है ये। इसकी जो सेटिंग है, सेटिंग गड़बड़ है। सेटिंग के बाद में सेटिंग में कर दूंगा, सही हो जाएगी।
इसको क्या करते हैं, इधर से खोलते हैं। तो केवल हमको एडजस्टिंग इसकी सही करनी है। एडजस्टिंग सही हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। फूटा डालने से कोई दिक्कत तो नहीं? कोई दिक्कत नहीं। तो जो है सही तरीके से बांधते हैं। यह एडजस्टिंग जो है गड़बड़ थी ना मोहन, इसीलिए भैया लग रहा था, बाकी कुछ दिक्कत नहीं है, बाकी सारा सब सही आता है। सरिया को सही करते हैं हम लोग। की गाड़ी सैतान नहीं देती। एडजस्टिंग जो है गड़बड़ थी। नई गाड़ी है भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन इसकी जो है सरिया की जो है दिक्कत है। सरिया जो है टायर में लग रही है। जब तक सेटिंग नहीं होगी तब तक कोई अच्छा कार नहीं होगा। सेटिंग में ही अच्छा कार होता है। इसके बाद में हमें क्या करना है, जो इसका जो निशान सरिया का बना है इसको हमको मिटाना है। तो क्या करते हैं, थोड़ी गर्दा ले लेते हैं।